का तारा है सापुतारा। इस हिल स्टेशन पर बात करने के लिए कोई नहीं है बादलों के सिवा। अरे कब तक बैठे रहेंगे आप सीमेंट के मकान में? कुछ दिन तो गुजारो गुजरात में। बहुत ही अच्छा खाना यहाँ का। आप देख सकते हैं रसगुल्ले है, स्नैक्स है, रोटी है, चावल है, 2 टाइप की सब्जी है। सब्जी का टेस्ट भी बहुत अच्छा है, बहुत ही स्वादिष्ट खाना है। आप भी आइए, कभी एंजॉय करिए। वनवासो नाम है इसका।
रुक जा ओ जाने वाली रुक जा, मैं तो राही तेरी मंजिल का, नजरों में बुरा तेरी। say hi, say hi. जाने कहाँ गए वो दिन कहते थे तेरी राह में नजरों को हम तेरे कदम जहाँ पड़े सजदे किए थे यार ने। एक कदम रमैया बता भैया, रमैया बता भैया, मैंने दिल तुझको दिया, दुनिया वही दुनिया वाले वही, कोई क्या जाने किसका जहां लुट गया, कोई क्या जाने किसका जहां लुट गया। बहुत ही जोखिम का काम कर रहे हो भाई, ज़िंदगी में पहली बार सही सलामत आए तो वापस मिलेंगे, अभी जाने दो। चलो गुड बाय, थैंक यू।
Abu. Chela tira, wall dito. पकड़े रहना एक कैंडल जलो उससे जलो अभी खिलाओ सारे बच्चे पीछे हो जाए नहीं देखी था नहीं इधर रखा है सब नीचे रखा उधर कट करो मुझसे लब हुआ लब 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 मेरा दिल ना तोड़ो रूठ के न जाओ मेरी जान पास आओ मेरी जान मैं अकेला मैं अपना छाप पढ़ना लिखना जानूंगा मेरा दिल ना तोड़ो तोड़ो डम डम टिगा टिगा मौसम भीगा भीगा डम डम भीगा भीगा मौसम भीगा भीगा मैं तो गिरा मैं तो गिरा मैं तो गिरा अल्लाह आपकी सुभान अल्लाह आपकी सुभान अल्लाह हम तो तेरे आशिक हैं सदियों पुराने हम तो तेरे आशिक हैं सदियों पुराने चाहे तू माने चाहे ना माने चाहे तू माने चाहे ना माने हम तो चले आए सनम तुझको मनाने हम तो चले आए सनम तुझको मनाने चाहे तू खुश नसीब है